अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम बैक। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। ये जब हम एक जगह पे आए तो इसे चेक करने के लिए इधर जो है ऊपर कंट्रोल नहीं जा रही थी, तो नीचे चेक किया। इसका ट्रांसफार्मर जो है वो जल गया था, तो इसका ट्रांसफार्मर हमने चेंज किया। पहले ब्रेकर वगैरह ऑफ़ किया और फिर उसके बाद चेंज किया। ये ब्लू और ब्लैक जो है ये 24 वाली है, और वाइट और ऑरेंज जो है ये 220 वाली है। जो लोग नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर मिलते